अगर आप भी अपने वाओ मैप में कोई SFX साउंड लगाना चाहते हैं जिस तरह ट्रेंडिंग पे चल रहा है फात, तो मैं लाया हूँ आपके लिए सिंपल सा तरीका। बस आपने इस वीडियो को गौर से देखना है और वीडियो को कर लेना है सेव। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैप सिलेक्ट कर लेना है जिधर आपने साउंड लगाना है। तो मैप सिलेक्ट करने के बाद हम चलते हैं लास्ट वाला ऑप्शन रिसोर्स पैक में। उधर जाने के बाद आपने जाना है ऑडियो वाले ऑप्शन पे। ऑडियो में आने के बाद ये सारे साउंड आ गए, आपको जो अच्छा लगे। तो मैं करने वाला हूँ सिलेक्ट, आ गया सवाद वाला साउंड। ये सिलेक्ट करने के बाद आपने ऐड कर लेना है और चले जाना है, पीछे आ जाना है ऐड करने के बाद क्रॉस करके। अब आपने चले जाना है विजुअल प्रोग्रामिंग वाले ऑप्शन में। सबसे पहले आप जाएंगे तो आपका पहले वाला ऑप्शन होगा इवेंट में आपने नीचे आना है करैक्टर वाले ऑप्शन पे। करैक्टर वाले ऑप्शन पे आके आपने ढूंढना है, करैक्टर पे आ गए तो करैक्टर एलिमिनेट्स अदर करैक्टर, इस तरह वाला कोई ऑप्शन होगा। तो आप उसको ढूंढने के बाद यहाँ लगा लेंगे थोड़ा ऊपर करके, और किसी सेटिंग को फ़िलहाल नहीं छेड़ना। एनी करैक्टर एलिमिनेट्स अदर करैक्टर, सेम यही होना चाहिए। और उसके बाद आपने जनाब जाना है एक्शन में आएंगे तो SFX में चले जाएं। SFX किधर गया, थोड़ा नीचे होगा, हाँ ये आ गया साउंड SFX में आपने चले जाना है। हमारा साउंड है क्रिएट ऑडियो वाला। क्रिएट ऑडियो में पहले ही तकरीबन होगा। यहाँ पे आके आपने देख लेना भाई सेटिंग सारी मैच होती हो। ऑडियो प्रीसेट में आना है पहला ऑप्शन। ऑडियो प्रीसेट में आप जाएंगे तो फेवरेट में चले जाना। फेवरेट में जो साउंड आपने ऐड किया वो लगा दे, इधर साउंड लग गया इधर। और दूसरा ऑप्शन है टारगेट। टारगेट पे आपने पता है क्या करना है, टारगेट पे आप प्लेयर करैक्टर लगाएंगे। आप टारगेट पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आ जाएंगे और प्लेयर करैक्टर लगा लेना है। अब आपने ऊपर वाला करैक्टर दैट एलिमिनेट्स कॉपी करके प्लेयर करैक्टर के ऊपर लगा देना है और उसके साथ रियल नंबर 2 लिख देना है। बस इतनी सी सेटिंग है, आपका SFX रेडी है। अब इसे कर लेना है सेव। तो चलते हैं हम टेस्ट में। तो टेस्ट करने के लिए हमें लगाना पड़ेगा फेक प्लेयर ऐड कर लेंगे। फेक प्लेयर लगाएंगे, फेक प्लेयर ये रहे डिवाइस। लगाने के बाद जस्ट आपने प्ले टेस्ट कर देने और देखते हैं कि हमारा साउंड वर्क करता है या नहीं। अब बोर्ड को मार के देखते हैं कि इसके मरने के बाद साउंड वाली आवाज़ आती है या नहीं। आगे स्वाद आगे स्वाद। अगर आपको इस शॉर्टेस्ट वीडियो के ज़रिए वाओ की ये सेटिंग आ गई है तो आपका सब्सक्राइब एक लाजमी बनता है कि करके जाएं। और आपके लिए इस तरह की मज़ीद ट्रेंडिंग मैप्स वाले वीडियोस लेके आता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।